नाजरीन, मगरबी हवाओं के कमज़ोर सिलसिले ने पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों का रुख करना शुरू कर दिया है। अगर आप नक्शे में देखें तो अफ़गानिस्तान से बादल पाकिस्तान में दाखिल हो चुके हैं। अफ़गानिस्तान के कुछ इलाकों में गरज चमक के बादल वाज़े देखे जा सकते हैं। अभी आप खैबर पख्तूनख्वा समेत पंजाब के मगरबी और वस्ती इलाकों, जबकि बलूचिस्तान और बालाई सिंध में भी बादल देख सकते हैं। पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाके इस वक्त अब्र आलूद हैं, लेकिन जुमा और हफ्ता के दौरान कुछ बेहतर बादलों की मुतवक्के आमद पर कहीं बादल, कहीं तेज़ ठंडी हवाएं तो कहीं रमझम बारिश का भी इम्कान है, जिसकी तफसील जुमेरात की शाम पुकार ताला गैंग नाजरीन के साथ शेयर करेंगे।